हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करेंगे मैग्नाकॉफ एलएस सिरप के बारे में, जो कि 100 ml की पैकिंग में आता है। कंपनी की बात करें तो इसकी मैनकाइंड कंपनी द्वारा इसको बनाया गया है। सॉल्ट की बात करें तो इसमें सॉल्ट होता है लियोसल्बुटामोल सल्फेट, एमरोक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड गोजीपेन। दोस्तों, इसमें एमआरपी की बात करें तो 1 से 31 रुपये में एमआरपी देखने को मिल जाती है, जो कि इसका मार्केट रेट है। बाकी बच्चों में अगर इसको सिरप देना है, जो 5 साल का बच्चा है, 5 से 10 साल के बीच में बच्चा है, तो उसको 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। बाकी कोई 10 साल से ऊपर है, अडल्ट है, तो उसको 10 ml सुबह शाम दे सकते हैं। थैंक यू।